बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज बहुत ही मज़े की तिक्का मसाला मछली की रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और पास वाले बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर दें। शुक्रिया। दोस्तों, कैसी लगी आज की तिक्का मसाला फ्राई फ़िश? अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ वाले बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें। अगली वीडियो तक के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगी। दुआओं में बहुत याद रखिएगा। मिलते हैं किसी और नई अच्छी रेसिपी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।